हेलो दोस्तों, मेरा नाम है दीपक पाड़वी और ये है हमारी गांव की असली लाइफ। सुबह सुबह नदी से ताज़ा मछली पकड़ी और ये देखो जंगल में कीड़े नहीं बल्कि ताज़ा खेकड़े लड़ाई करते हुए। यहाँ हर दिन कुछ नया मिलता है। ये क्या है? सिस्टर ने अपने हाथों से उठाए ये सीताफल बहुत मीठे हैं। और ये हैं हमारे प्यारे खरगोश और खेतों में हमारे जानवर। शहर में पैसा हो सकता है पर असली सुकून सिर्फ गांव में मिलता है। बात तो सही है। ऐसी लाइफ चाहिए या सिटी लाइफ चाहिए? कमेंट्स करो।